क्या आपको पता है, धरती पर 9 दिनों तक एक रहस्यमयी आवाज गूंजती रही। वैज्ञानिक इसे समझने की कोशिश कर रहे थे। वैज्ञानिकों ने धरती के कंपन को मापा, लेकिन यह कोई साधारण भूकंप नहीं था। यह एक लगातार गूंजने वाली आवाज थी, जो 9 दिनों तक रुकने का नाम नहीं ले रही थी। इसे अनआइडेंटिफाइड सिस्मिक ऑब्जेक्ट का नाम दिया गया। आखिरकार इस आवाज का स्रोत ग्रीनलैंड के दूरस्थ हिस्से में पाया गया। वहां पर एक बड़ा हिमखंड और चट्टानों का हिस्सा टूटकर डिक्सन फोर्ड में गिर गया। इससे एक विशाल मेगा सुनामी उठी, जिसकी लहरें 200 मीटर ऊंची थीं। यह घटना ग्लेशियरों के पतले होने और जलवायु परिवर्तन के प्रभाव का नतीजा थी। वैज्ञानिकों का कहना है कि ऐसी घटनाएं भविष्य में और भी हो सकती हैं।